सज गई थी जन्नत, हर तरफ थी हरियाली। खुदा ने बनाई थी एक अनोखी वादी। इंसान था बेगुनाह, दोस्ती थी गहरी, पर उस हसीन बाग में एक आजमाइश ठहरी। एक छोटा सा कदम और एक बड़ा इम्तिहान बदलने वाला था अब इंसान का जहान। अदन की वो बगिया, खुशियों का डेरा, रब का था साया, नूर का सवेरा। एक ही था वादा, एक ही थी राह, रास्ता भटक कर क्यों किया गुनाह। अदन की वो बगिया, खुशियों का डेरा। परमेश्वर ने पूर्व की ओर अदन में एक सुखदायक बगिया लगाई। वहां हर तरह के अच्छे फल और खूबसूरत पेड़ थे। बीच में जीवन का पेड़ था और भले बुरे के ज्ञान का पेड़ भी। खुदा ने आदम से कहा, तुम इस बाग के हर पेड़ का फल खा सकते हो, पर उस ज्ञान के पेड़ का फल कभी मत खाना, क्योंकि जिस दिन तुम उसे खाओगे तुम मर जाओगे। आदम और हव्वा शांति में रहते, खुदा की हमेशा राहों पे चलते। आदम और हव्वा शांति में रहते, खुदा की हमेशा राहों पे चलते। ना कोई दुख था, ना थी कोई शर्म, हर पल था मीठा, हर सांस में करम। अदन की वो बगिया, खुशियों का डेरा। मगर एक सांप आया जो सब जंगली जानवरों में चतुर था। उसने हव्वा को बहकाया और कहा, क्या सच में खुदा ने मना किया है? तुम इसे खाओगे तो मरोगे नहीं, बल्कि खुदा के जैसे बन जाओगे। हव्वा ने उस फल को देखा। वो देखने में सुहावना था और बुद्धि देने के लिए लुभावना। उसने उसे खा लिया, फिर उसने आदम को भी दिया। बहकावे की बातों में दिल आ गया, लालच का बादल रूह पे छा गया। बहकावे की बातों में दिल आ गया, लालच का बादल रूह पे छा गया। टूटा वो वादा, खो गई वो बात, दिन के उजाले में आ गई रात। उनकी आंखें खुल गईं और उन्हें अपनी नग्नता का एहसास हुआ। जब खुदा बाग में टहलने आया तो वो डर के मारे छिप गए। गुनाह ने इंसान और खुदा के बीच एक दीवार खड़ी कर दी। सजा के तौर पर उन्हें अदन से बाहर कर दिया गया, पर खुदा ने वहां भी उन्हें छोड़ा नहीं। उनके लिए चमड़े के वस्त्र बनाए और एक वादा किया,
कि स्त्री की संतान सांप के सिर को कुचलेगी। मासूमियत खोती गई, डर दिल में आया, पहली बार इंसान ने खुद को छुपाया। खुदा ने पुकारा, ओ आदम तू कहाँ है? गुनाह की सजा से अब कांपी ये ज़मीं है। बाहर हुए बाग से दुख का नस्ता पकड़ा, पर खुदा का प्रेम था जो अब भी था थमा। खुदा से जुदाई गुनाह की ये खाई, टूटे हुए रिश्ते की गूंज है आई। वादा है उसका वो फिर से बचाएगा, खोया हुआ निशान वो फिर से दिलाएगा। अदन की वो बगिया गुनाह से भर गई, इंसान की किस्मत अब घर से घर गई। गलती हमारी थी, सजा हमने पाई, रास्ते में कांटे हैं और है तन्हाई, पर उसके वादे की एक उम्मीद बाकी है। मसीहा के आने की अब बस तैयारी है। अदन की वो बगिया खुशियों का डेरा, अब हर दिल में होगा दुख का बसेरा। टूटा है वादा, भटका है रास्ता, खोई है जन्नत, रूह की ये पुकार लौट आ मेरे खुदा। अदन से जुदा इंसान अकेला, लेकिन वो वादा कभी नहीं टूटेगा। जन्नत के उन बागों से मैं दूर निकल आया, नूर की उस महफिल से मैं दूर निकल आया। खता की एक लकीर ने सब कुछ बदल दिया, रूह के उस सुकून को मिट्टी में मिला दिया। मैं था रूहानी परिंदा, अब जमीन का कैदी हूँ, अपनी ही परछाई में मैं खुद ही अजनबी हूँ। जन्नत से जुदाई का ये गम सताता है, गम सताता है। मसीहा तेरे दर का रास्ता दिल को बुलाता है, दिल को बुलाता है। अंधेरों के मुसाफिर को अब नूर चाहिए, बिछड़ी हुई रूह को तेरा हुजूर चाहिए। पाक थी वो हवाएं, पाकीज़ा वो नजारे थे, हम खुदा के पास थे, हम खुदा के प्यारे थे। लालच की उस राह ने
मंजिल को भुला दिया, जुदाई के सन्नाटे में हमको सुला दिया। ना अब वो रौनकें हैं, ना वो रूहानी नूर है, इंसान अपनी ही जिद में खुदा से बहुत दूर है। जुदाई तब शुरू हुई जब हमने खुदा की आवाज को अनसुना कर दिया। पर याद रख, जन्नत का दरवाजा फिर से खुला है सलीब के रास्ते। मिटा दे ये दूरियां जो गुनाहों ने बनाई है, ये खालीपन की राहें बहुत ही दुखदाई है। तू ही तो है मसीहा जो हाथ थाम लेता है, भटके हुए राही को नई पहचान देता है। मसीहा तेरी दया ही मेरा असली ठिकाना है, जुदाई के इस दौर से मुझे वापस आना है। जन्नत से जुदाई का ये गम सताता है, मसीहा तेरे दर का रास्ता दिल को बुलाता है। अंधेरों के मुसाफिर को अब नूर चाहिए, बिछड़ी हुई रूह को तेरा हुजूर चाहिए। खत्म हुई अब दूरियां, मिल गया ठिकाना,